हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। स्कूटी चेक कर सकते हो। सुजुकी की स्विस है, चेक कर सकते हैं आप स्कूटी। और इसके अंदर दिक्कत थी कि एक तो ये स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो स्टार्ट तो मैंने कर दी है। इसको चेक करवा देता हूँ एक बार। पहले मैं आपको स्टार्ट तो मैंने इसको कर दिया है, अब हाफ सेल्फ स्टार्ट है, चेक करो। बिल्कुल प्यार से स्टार्ट है, लेकिन कस्टमर का कंसर्न है कि इसके अंदर एक साउंड आता है, हल्का सा अनवन साउंड है। वो किस चीज़ का, बाकी पूरी साइलेंट है, मतलब बिल्कुल साइलेंट है स्कूटी। ऐसी कोई दिक्कत है नहीं चलने में, बिल्कुल बिल्कुल साइलेंट है। खड़पड़ खड़पड़ मतलब बाकी प्लास्टिक की नॉइज़ ऐसा भी कुछ है नहीं इसके अंदर। लेकिन इसके अंदर एक अनवन नॉइज़ है, वो क्या नॉइज़ है वो मैं बता देता हूँ आपको। एक बार स्टार्ट करके चेक करते हैं, और वो साउंड सुनना पहले आप। स्टार्ट करता हूँ पहले मैं। ये स्टार्ट कर दी मैंने, अब साउंड सुनना आप। तो बाकी की आवाज़ इसकी रिकॉर्ड हो नहीं पाई, क्योंकि जो माइक है वो बंद हो गया था, इस वजह से इसके अंदर बाकी की आवाज़ रिकॉर्ड हो नहीं पाई। तो इसके अंदर दिक्कत है कि दिक्कत क्या थी, कि दिक्कत यही थी, इसका जो टाइमिंग जो एडजस्टर होता है उसके अंदर उसके ऊपर एक केप लगी हुई रहती है रबड़ की, तो वो थी नहीं इसके अंदर। तो इस वजह से हवा लीक होती है, कोई पाइप फटी हुई वैसी आवाज़ आ रही थी इसके अंदर। तो मैंने इसके अंदर क्या किया, मैंने एक जिसकी कैप आती है ऊपर की, वो पूरी प्रॉपर तरीके से ओके करके लगा दी थी। तो उसके बाद में बिल्कुल साइलेंट हो गई थी। तो इसके अंदर दिक्कत केवल यही थी कि पहले तो स्टार्टिंग की दिक्कत थी, तो स्टार्टिंग में मैंने इसके ओके कर दी। उसके बाद इसके अंदर ये एक अनइवन साउंड आ रहा था, जैसे कोई पाइप फटी हुई हो यहाँ पे। तो ऐसा कुछ लगा नहीं। फिर बाद में मैंने चेक किया, तो इसका जो टाइमिंग एडजस्टर है उसके ऊपर जो केप लगी हुई रहती है रबड़ की, तो वो लगी हुई नहीं थी। इस वजह से इसके अंदर अनइवन साउंड आ रहा था। तो वो लगाने के बाद में बिल्कुल साइलेंट हो गई, बिल्कुल। और हाफ सेल्फ के अंदर स्टार्ट होने लग गई। जो कंप्रेसर डाउन था इसका, वो भी बिल्कुल ओके हो गया था, क्योंकि मैंने पूरी प्रॉपर तरीके से सारी सेटिंग इसकी कर दी थी। यहाँ पे चेक करो, ये ऊपर यहाँ पे केप लगी हुई थी, वो केप नहीं थी इसके अंदर। तो ये क्या माइक के अंदर रिकॉर्ड हो नहीं पाया, तो इस वजह से। तो यहाँ पे जैसे हाथ लगाते हैं, उंगली लगाते, कुछ भी लगाते हैं, तो साउंड रुक जाता है, हटाते तो वापस साउंड आने लग जाता है, क्योंकि इसके ऊपर कैप लगी हुई रहती है, वो थी नहीं इसके अंदर, कहीं हट गई थी। तो इस वजह से। तो उसके बाद में मैंने इसके अंदर कैप लगा के पूरा ओके कर दिया था, पूरा बिल्कुल सॉर्ट आउट हो गई थी प्रॉब्लम इसकी, बिल्कुल सही हो गई थी, बिल्कुल ओके हो गई थी आवाज़। बाकी मैंने इसके ऊपर कैप लगा के ओके कर दी थी, बाकी पूरी फिटिंग कर दूंगा मैं इसकी, जिससे बिल्कुल ओके हो जाएगी। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक से। जब तक बाय बाय। चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, थैंक यू। बाकी पहले जब ये रबड़ लगा हुआ नहीं था तो अननोन साउंड आ रहा था, अभी बिल्कुल ओके है।